इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप क्लब हाउस एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और अगर किसी भी रूम में आप जाते हैं तो आपको उसमें आवाज़ नहीं आती है, किसी से बात करते हैं तो सामने वाले की रूम के अंदर आवाज़ नहीं आती है, साउंड से रिलेटेड, ऑडियो से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है। तो इसे सही कैसे करें यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा। वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले बस एक बार मेक श्योर कर ले वॉल्यूम बटन दबाकर कहीं आपका मीडिया बिल्कुल लो तो नहीं है, आप मीडिया वॉल्यूम फुल रखें। ठीक है, आपने ये चेक कर लिया, प्रॉब्लम अभी भी आ रही है, तो ये जो तरीका बता रहा हूँ ये ट्राई करें। आप अपने कोई भी ब्राउज़र जैसे क्रोम ब्राउज़र में चले जाएं। यहाँ आपको सर्च करना है क्लब हाउस अप टू डाउन, सेम एज इट इज़ सर्च कर लें। इसके बाद आपको अप टू डाउन की वेबसाइट पे क्लब हाउस की एप्लीकेशन दिख जाएगी, यहाँ पर ओपन कर लें। अब आपको यहाँ पर लेटेस्ट और ओल्ड दोनों वर्जन यहाँ नज़र आएंगे। तो देखिए, जो भी एप्लीकेशन हम इंस्टॉल करते हैं ज़्यादातर प्ले स्टोर से करते हैं और उसमें लेटेस्ट अपडेट आते रहते हैं, जिनकी वजह से कभी कभी उनमें बग आ जाती है। तो हमें लेटेस्ट में क्लिक ना करते हुए ओल्डर वर्जन पर क्लिक कर लेना है। अब इसके बाद आप नीचे की तरफ जाएं, आपको बहुत सारे पुराने वर्जन दिख जाएंगे, तो किसी एक को सेलेक्ट कर लें, लाइक ये वाला, एंड आप इसे डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद आपके फ़ोन में जो ऑलरेडी है उसे इंस्टॉल कर दें और इसे आप इंस्टॉल कर लें। देन आप ट्राई करें आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं, चेक कर लें। आपने ये कर लिया, प्रॉब्लम अभी भी आपको आ रही है, तो यहाँ पर आप एक सिंपल तरीका ट्राई करें, ये वाला जो मैं बता रहा हूँ। सिर्फ आपको एप्लीकेशन पे लॉन्ग प्रेस करना है, ऐप इन्फो पे जाना है और स्टोरेज के ऑप्शन पर आ जाना है, क्लियर कैच क्लियर डेटा कर लेना है। बहुत बार टेम्प्ररी ग्लिच होता है, इस तरीके से सही हो जाता है और आवाज़ आने लगती है। अब आपने सब कुछ कर लिया फिर भी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हो रही है, तो यहाँ पर हो सकता है आपके फ़ोन में कोई परमिशन या साउंड से रिलेटेड, सेटिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है। तो आप ये तरीका ट्राई करें, रीसेट सेटिंग करना है आपको अपने फ़ोन की, इससे आपका डेटा डिलीट नहीं होगा, बेफिक्र रहिए। तो कैसे करें, सेटिंग्स में जाएं अपने फ़ोन की, सर्च के ऑप्शन पर आएँ, सर्च करें रीसेट। डोंट वरी, आपका कोई भी फ़ोन का डेटा, वीडियो, फ़ोटो कुछ भी डिलीट नहीं होगा। रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करें, आपको यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को रीसेट कर लें। जो भी प्रॉब्लम होगी वो डिफ़ॉल्ट में आ जाएगी और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी। नहीं हुई है तो आप कमेंट में मुझे बताइए क्या प्रॉब्लम आ रही है, मैं आपको उसका सलूशन कमेंट में बता दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।